हेलो। तो आज मैं अपने दोस्तों के साथ जा रहा हूँ भोपाल, वो भी ट्रेन से। एक छोटी सी ट्रिप है, तो मैं पूरी ट्रिप दिखाऊंगा आपको। तो अभी 11:30 बजे हमारी ट्रेन आएगी और ये है ये सब आ गए अपने ब्लॉग बन रहे हैं। ये हमारा तो ब्लॉग बन रहा है। राजमंडल चूरन, कितने दिन ये बोला, ये अपना पप्पन बनाना कहाँ के पप्पन आ जा। रात के 2:30 बज रहे हैं और हम लोग को नींद नहीं आ रही है। कब सोते हैं जो सो रहे हैं उनके मजे ले। राज, अक्षय, बोले